हे गाइस व्हाट्स अप, नमस्कार, मैं श्रीनिकेत आप सबका स्वागत करता हूँ माय ब्लॉगिंग चैनल केएम पर व्लॉग्स। एज वी ऑल नो कि टीवीएस की तरफ से फर्स्ट ईयर में 5 फ्री सर्विसेज होती है, तो लास्ट सर्विस पेंडिंग है, द 5th फ्री सर्विस, जिसके लिए मैं अभी निकला हूँ टूवर्ड्स द डीलरशिप। तो कोई मेजर इशू नहीं है बाइक में, कोई छोटी छोटी चीज़ें हैं, उसके बारे में थोड़ा चलते चलते डिस्कस करते हैं। सो क्या क्या इश्यूज मुझे अब तक लगे हैं आफ्टर द 4th सर्विस। 4th सर्विस के बाद बाइक लगभग 1500 किलोमीटर चल चुकी है एंड मेजॉरिटी ऑफ दैट वाज हार्डकोर राइडिंग। अभी रिसेंटली मैं देवगढ़ जाके आया था एंड उस दिन 200 किलोमीटर की राइड हुई थी, वेरी हाई स्पीड, आई मीन 110-115 km/h का क्रूज़ मैंने किया था। सो शायद थोड़ा सा ऑयल लेवल ड्रॉप हुआ हो, बहुत थोड़ा सा, तो आज ऑयल टॉप अप कर देंगे। टैपेट का इशू फिर से आ चुका है, टैपेट नॉइस थोड़ा बढ़ गया है गाड़ी का, तो वो भी आज सॉल्व करना पड़ेगा एंड बाकी तो फिर जनरल सर्विस ही होगी। कैसे हो भाई? टैपेट का बढ़ गया वापस आवाज़। है आवाज़ है उसमें। मैंने कैसा है, मेरे दोस्त की गाड़ी है वाइट कलर की, इधर आती है सर्विस को, उसका 12,000 किलोमीटर कंप्लीट हो गया, उसके गाड़ी में भी इतना आवाज़ नहीं है। और वो क्लच का मैंने बताया था ना, सेंसर का, अब देखो पीछे का पहिया देखो, अब क्लच नहीं दबाया फिर भी जा रहा हूँ। नहीं, ये जो सेंसर है ना कि फर्स्ट गियर में रही अगर गाड़ी और क्लच नहीं दबाए तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, ऐसा सेंसर है इसमें, तो वो काम नहीं कर रहा। सो भाई साहब, फ्री सर्विस का जो पीरियड होता है वो होता है ख़त्म। इसके बाद नो फ्री सर्विस, ओनली पेड वंस। सो क्या क्या हुआ अपने अपाचे पर काम? फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे मेजर, टैपेट क्लियरेंस फिर से एडजस्ट हुआ। एक्चुअली मुझे थोड़ा ज़्यादा लग रहा था टैपेट नॉइज़ इवन एट आइडल एंड आफ्टर राइडिंग द बाइक फॉर सम टाइम, क्योंकि बढ़ जाता है, तो उसका एडजस्टमेंट हुआ। आफ्टर विच मैंने क्लच एडजस्ट करके लिया। उसके बाद जो रियर ब्रेक का नॉइज़ है भाई साहब, मैं इस पर पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, फिर से वही इशू आया था। पीछे का ब्रेक पैड है ना, बहुत ज़्यादा शोर करता है, इवन इफ़ यू अप्लाई द ब्रेक इन प्रॉपर सीक्वेंस, आई मीन ज़्यादा आगे का एंड कम पीछे का। सो ये सारे काम हुए हैं, बाकी तो बेसिक वॉशिंग एंड स्टफ़। एंड मैंने एक्चुअली वीडियो के स्टार्ट में कहा था कि शायद ऑयल टॉप अप कराना पड़ेगा, क्योंकि मैंने काफ़ी हार्ड चलाई गाड़ी आफ्टर द प्रीवियस ऑयल चेंज, बट टेक्नीशियन भाई साहब ने कहा कि कोई ज़रूरत नहीं है, द ऑयल इज़ स्टिल गुड एंड द लेवल इज़ ऑल्सो द सेम, तो दैट्स अ ग्रेट थिंग। इतना ज़्यादा हार्ड चलाने के बाद भी अगर बाइक ऑयल नहीं पी रही है तो दैट इज़ वेरी पॉजिटिव in terms of the reliability. How was my overall experience with the TVS service centers? क्योंकि मैंने इससे पहले काफ़ी निगेटिव चीज़ें कही है about the service center and that is true, क्योंकि मैं कुछ झूठ नहीं बता रहा हूँ, जैसा मुझे एक्सपीरियंस आया वैसा मैंने आप लोगों से शेयर किया ट्रांसपेरेंटली। ऐसा नहीं है कि एक सर्विस सेंटर ख़राब है तो पूरे ब्रांड के हर एक सर्विस सेंटर में कोई ख़राबी होगी। मैंने कुछ बंदों से ऐसा भी सुना है कि कुछ सिटीज़ में कोई सर्विस सेंटर काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी प्रोफेशनल काम करते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ। कई बंदों ने तो मुझे ऐसे भी डीएम किए कि शुड वी रियली बाय द अपाचे 200, क्योंकि आप तो बहुत नेगेटिव एक्सपीरियंसेस शेयर कर रहे हो अबाउट द सर्विसिंग। गाइस, बात ऐसी है कि जैसे कि मैंने आपको बताया, हर एक सर्विस सेंटर बुरा होगा, हर एक सिटी में ऐसा नहीं होता है।
एंड देयर इज़ वन मोर इम्पॉर्टेंट अपडेट। आपने अगर वीडियो अब तक देखा है तो आपके लिए एक बहुत बड़ा अपडेट है अबाउट द बाइक। वो सरप्राइज़ ये है कि इस एरिया में, आगे के एरिया में काफ़ी ज़्यादा मॉडिफिकेशंस हो चुके हैं, बट इस एरिया में अब तक कुछ मैंने किया ही नहीं है। तो इसके बारे में बहुत जल्द ब्लॉग आने वाला है, स्टे ट्यून्ड। अगर आपको ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग्स देखने हैं, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू द चैनल। दैट वाज माय एक्सपीरियंस विद द फ्री सर्विसिंग्स, 5 free services on the 200 4V. Thank you so much for watching. I have a positive attitude and a negative report. I'll see you next time. Bye guys, take care.